आप क्या कर रहे हैं? उसको नहीं छेड़िए जी। What? Hmm. क्या आपको क्या चाहिए फहद? What do you want? You want something? Hi. Hey Fadu. Everyone loves Fadu. It's all Valentine stuff is out here. क्योंकि वैलेंटाइंस डे आई बिलीव फरवरी में है, आई एम नॉट श्योर, तो उसके लिए अभी से यहाँ पे काफ़ी स्टफ़ आ गया है। जी जी जी, ये देखिए। बात डू यू वांट समथिंग? क्या चाहिए बेटा? ये लेना? यू वांट इट? ये वो जो सारे हमारे दोस्त हैं ना, जो वो जैसी आ रही है, वो जिनकी नई नई दोस्ती होते हैं, छोनू पालू खाना खाया, मेरे जानू ने पानी पिया, ये उनका दिन आ रहा है ना। शादीशुदा लोग तो उससे आगे निकल जाते हैं, उनका नहीं काम होता ये जो छोनू पालू लाडू वाले हैं ना, उनके लिए सारी चीज़ें निकली हुई है। बहुत सारा स्टफ है, खैर बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लायक, बहुत अच्छी चीज़ें। ये कप्स हैं, ग्लासेस हैं, ये देखिए। मैं आपको एक राउंड दिखा रही हूँ लेकर के, कितनी चीज़ें। ये देखें, इतने खूबसूरत खूबसूरत से। और ये कप्स अभी क्रिसमस की शॉपिंग पे जो है वो, हाँ ये कितना क्यूट है, हाँ मंकी। क्रिसमस पे भी ऐसी चीज़ें निकली थी, तो ये सारी आयल्स भरी पड़ी हैं, ये इसमें भी सारी। और फहद को तो मिल गया है उनका टॉय। सो क्यूट। एवरीथिंग इज रेड एंड पिंक, ब्लैक, और ये सब वैलेंटाइन्स का। अच्छा ये देखिए, ये बनानास हैं, केले, और इनके साइज़ माशाल्लाह इतना बड़ा है इनका, देखिए काफ़ी ओवरग्रोन भी मुझे समटाइम्स ये लगते हैं, लेकिन मुझे जब भी ख़रीदना होता है तो मैं मीडियम साइज़ का ही केला ख़रीदती हूँ, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ का मैं नहीं ख़रीदती, लेकिन अल्लाह ताला की शान है माशाल्लाह। देखिए, तो आज मैंने बनाए हैं शामी कबाब, अल मारूफ शामी टिक्की और पाकिस्तान का क्रश। हर घर में ये शामी कबाब तो ज़रूर बनते हैं, तो आज हमने भी बनाए क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है। ये देखें, जैसे हमारे पाकिस्तान में होते हैं डिफरेंट म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस होते हैं, यहाँ अमेरिका में भी ऐसे ही है। और ये पूरा ट्रक जो है ये इस पर लोडेड है सॉल्ट से। सॉल्ट ये कोई आम नमक नहीं होता है, ये केमिकल होता है जो बर्फ़ को पिघलाता है। तो अभी मज़ीद स्नो होनी है, तो वो सड़कों पे उसको फैला रहे हैं ताकि जो है स्नो मेल्ट हो जाए और स्लिपरी नहीं हो, ताकि खुदा न खास्ते एक्सीडेंट्स का ख़तरा होता है। तो दोस्तों, आज का व्लॉग यहीं तक था, ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह ताला मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मैं भी आपके लिए दुआ गो हूँ। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।